night when the dinner is heating up, this is not the best time to talk. However, increasingly, we have to realize that we are all stuck. 13 days back, it was this particular malware called WannaCry. But for those of you who still haven't got yet doused by the WannaCry attack, a new attack has already come on the vector. This is the Adelkus malware, which is going to attack your systems. It doesn't do anything. Your system still works, except it remotely goes forward and captures all the processing power so that it can be used for generating a digital currency known as Monero. That's supposed to be even more bigger. Europe News has said that they have already collected more than 1 million euros, and it's going to be big, more than 300,000. So I think I had a lot of things to talk, but a couple of slides, and I can stop at any point of time when we have to do that. This is nowhere because, well, people in India say we are safe. I'm not so particularly sure because underreporting is massive. But when I look at the graphs across the world, ransomware is massive. So I think the learnings that are coming back and forth is cybersecurity as a paradigm is come to hit us in a big manner. Let's go quickly. This is the Adelkus mining malware that's becoming more dangerous. That's got detected on 24th of April. Today, it's far more bigger than WannaCry per se. But quickly speaking, you are in India. If you think a company like Wipro can be impacted by an attack, you would normally discount it. But what if the attack is that they will attack the employees of Wipro with a chemical weapon in case of the company does not pay them monies in the form of bitcoins? Now, that's something dangerous. We are beginning to watch, but I think it's only an instance of what lies ahead. We are all about Aadhaar. The last to last speaker from Hyderabad was able to tell you how he was able to capture Aadhaar. Aadhaar is potentially the most unsafe thing that you can currently think of in the context of the fact that India hasn't put in place adequate cyber security frameworks. What they only have done is try to protect the central identities data repository. What's currently missing is the big chunk in the pie, which is the Aadhaar ecosystem. Mind you, last year we enacted the Aadhaar Act and we made it legal. But what happened? They were only concerned with the central identities data repository. They never were concerned about the big ecosystem. Those days, Aadhaar was voluntary. Now, Aadhaar is becoming mandatory. So that's bringing up its own distinct challenges. Of course, all kinds of videos are getting circulated. This morning, I got some videos and yesterday we saw some videos from Pakistan circulating on Indian WhatsApp groups. False, fabricated, manipulated videos, all in shut. Of course, controversies are galore that's happening. I can just quickly go. But let me ask you one thing. How many of you in this room do not have a smartphone? Please raise your hands. Not a single hand. Second question. How many of you are not on WhatsApp? Please raise your hands. No hands. So we are already this wonderfully smart generation. My third question, how many of you have read the terms and conditions of WhatsApp? No one. Well, I think if you read the terms and conditions, it's very, very clear that you may never want to touch WhatsApp. Why? Because WhatsApp is saying whatever you are publishing on WhatsApp, audio, video, image, text, is public information. You have no privacy. So it's right now, you can be profiled. WhatsApp profiles are going to be now sold and now increasingly would be accessed for purposes of identifying you, for purposes of making up your digital identity. And if you think you are safe on WhatsApp, think again. It only says that they've introduced end-to-end encryption that still does not fundamentally change the nature of the information being transmitted, which is public information. And if you don't like jail, then WhatsApp is a slightly dangerous exercise. Why? Because a lot of people who are WhatsApp group administrators are now being sent to jail. And why? Because of a provision of law that exists under the Indian cyber law. So supposing
you are in a WhatsApp group. Now we are in all kinds of groups, right? You have no clue of who's going to write what. But if you are the WhatsApp group administrator, then the law says you're going to be responsible. You have to get all members to agree that they will not misuse your WhatsApp platform for the purposes of publishing, transmitting content, which is in violation. Hindi mein baat karein, toh bahut sare alag-alag groups hote hain. Ek group humare saamne aaya. Uska naam tha Jija Sala Group. Matlab, India mein log kitne khurafati hote hain. Jija Sala Group banaya. Kya logic tha? Ki jo real Jija honge aur real Sala honge, wohi us group ke part honge. Fantastic. Hua ye ki kisi ek din ek real Jija aur real Sala mein badi zabardast behas ho gayi on WhatsApp. इतनी ज्यादा हीटेड आर्गुमेंट हो गई कि जीजे ने लिखा अरे साले तुम तो साले ही रहोगे. दैट्स ऑल. साला शुड हैव नॉर्मली बीन क्वाइटेंट बट साला वाज एजिटेटेड. साला वेंट टू द लोकल पुलिस स्टेशन एंड गॉट अ केस रजिस्टर्ड अगेंस्ट द जीजा. व्हाई? बिकॉज ही सेज पहला साला रेफरेंस वाज टू माय रिलेशनशिप. द रेफरेंस टू सेकंड साला वाज अ रेफरेंस टू अ गाली. और हिंदी में अंग्रेजी में अगर आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में गाली भेजते हैं तो बाय द वे ये दंडनीय अपराध है. 3 साल की सजा है, 5 लाख रुपए जुर्माना है. हम लोग बहुत से अडल्ट जोक्स हमारे पास आते हैं, हम बिना सोचे समझे पटाक से फॉरवर्ड कर देते हैं. फॉरवर्डिंग करने से पहले 2 मिनट सोच लीजिएगा. क्यों? क्योंकि भारत में एक बड़ी पुरानी कहावत है, भारत में चोरी सारे करते हैं, जो पकड़ा जाए वो चोर कहलाता है. तो आपको देखना है कि आप कल को ना पकड़े जाए. आज आपने व्हाट्सएप पर कुछ भी भेजा, आपने अपनी गर्दन दूसरे के हाथ में दे दी. आज आपका दोस्त है, बहुत अच्छी बात है. कल वो दोस्त रहा ना रहा प्रिडिक्ट करना मुश्किल है. और कल उसने उसका इस्तेमाल किया तो ही इज लीगली एंटाइटल्ड. क्यों? लॉ कहता है 7 साल तक. अगर आपने ऑफेंस 7 साल पहले भी हुआ है तो अगर आज 7 साल बाद आप रिपोर्ट करेंगे तब भी ऑफेंस ऑफेंस है, दर्ज किया जाएगा और आपकी गर्दन उनके हाथ में होगी. सो यू हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल. खास तौर पर इस तरह के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में हम अंधाधुंध फॉरवर्डिंग करते जाते हैं. मुझे लगता है फॉरवर्डिंग भी हमें थोड़ा बहुत रोकनी पड़ेगी. अब फिलहाल पाकिस्तान की वीडियोस ले लीजिए. कल परसों से हम देख रहे हैं लोग अंधाधुंध पाकिस्तान की वीडियोस फॉरवर्ड कर रहे हैं व्हाट्सएप पर. भाई ये देखो उन्होंने किस तरीके से इंडिया में अटैक कर दिया. जब उसका फोरेंसिक जाँच किया गया तो पाया गया ये सारे वीडियोस फेक थे. आज आप देखो सोशल मीडिया पर हर आदमी की डेथ की जानकारी, न्यूज़ पहले आ जाती है, बंदा जिंदा होता है लेकिन उसकी डेथ की जानकारी पहले आ जाती है. रूमर्स इतने ज़्यादा हो गए हैं और उसका कारण यह है कि भारतवर्ष में आज फेक न्यूज़ को एक्चुअली रेगुलेट करने के लिए कुछ नहीं है. आपने कुछ लिखा, आपने भेजा, कोई आपको जवाबदाही नहीं है. प्रॉब्लम यह है कि अगर आप कंपनी हैं तब ज़्यादा दिक्कत है. अगर आपकी कंपनी के नेटवर्क का इस्तेमाल किया जाएगा कुछ भेजने के लिए, हमारे किसी एक क्लाइंट की कंपनी से उस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर को थ्रेट भेजा गया कि भैया तुम्हें हम मारेंगे, किडनैप करेंगे और तुम्हारे सारे हाथ पैर को तोड़ के काट के रख देंगे. दैट वॉज द थ्रेट. और वो इतना सीरियस थ्रेट था उसे ऑब्वियसली टॉप मैनेजमेंट हिल गई. हमने उसको इन्वेस्टिगेट किया, पाया कि वो जो मैसेज जनरेट हुआ था वो कंपनी के अपने नेटवर्क से जनरेट हुआ था. क्योंकि कंपनी खुले दिल की थी, उसने कहा चलो भाई ऐसा है मेरा वाईफाई है, जिसने इस्तेमाल करना कर लीजिए. One of the companies recently decided to go not through the traditional mode and use email as their modes of communication. They decided to experiment. They said, let's have WhatsApp as the only means of communication in the company. In 24 hours, the company had to reverse its decisions. Why? Because they realized in 24 hours, all the corporate data had completely gone out into the hands of the competition per se. हम लोगों ने सब डीमोनेटाइजेशन देखा है. पैसे नहीं भी थे, दिक्कतें भी हुई, लेकिन सब बढ़िया रहा. लेकिन आई थिंक एक चीज़ है हम भूल गए. इन 6 महीनों में जितना ज़्यादा साइबर क्राइम भारतवर्ष में बढ़ा है, पिछले 22 सालों में कोई ऐसा 6 महीने का पीरियड नहीं आया जो साइबर क्राइम ना बढ़ा हो. यहाँ तक कि अब इतना ज़बरदस्त हो गया है, अंडर रिपोर्टिंग बहुत ज़्यादा होती है. सो एवरीबडी सेज बहुत सब कुछ ठीक ठाक है. रियलिटी है कि सब कुछ ठीक ठाक नहीं होता. कुछ साल पहले हम लोग देखते थे कि बहुत सारी अंडर रिपोर्टिंग होती है, तो चलो फाइंड आउट करते हैं कि कितनी अंडर रिपोर्टिंग होती है. हमने सर्वे किया, हमने पाया कि भारतवर्ष में अगर 500 इंस्टेंसेस ऑफ साइबर क्राइम होते हैं तो उनमें केवल 50 ही ऐसे होते हैं जो रिपोर्ट किए जाते हैं.
और उन 50 में केवल एकमात्र ऐसा केस होता है जिसमें एफआईआर दर्ज होती है। तो अंडर रिपोर्टिंग तो मैसिव है। तो आज की तारीख में कोई बोलता नहीं है, इसका ये मतलब नहीं कि चीज़ें सब ठीक ठाक हैं, बट आई थिंक बॉटम लाइन इज दैट दिस इज अ न्यू डेवलपमेंट दैट्स टेकिंग प्लेस। 80% ऑफ द ग्लोबल साइबर क्राइम इज नाउ कमिंग फ्रॉम हाईली सोफिस्टिकेटेड एंड हाईली ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल गैंग्स। जोमैटो आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, डेटा ब्रीच हुआ, 17 million रिकॉर्ड्स वर मेड अवेलेबल फॉर सेल ऑन द डार्क नेट, यानी कि आपके मेरे डेटा, हम लोगों के क्या डिटेल्स हैं, वो सारे डार्क नेट पर उपलब्ध थे। फॉर्चुनेटली कंपनी का कहना है कि अब वो नहीं सेल किए गए, और अभी जो हैकर है वो मान गया है कि वो सेल नहीं करेगा। देखिए, ये पॉसिबली हैकर अच्छा है, हो सकता है अगली बार आपके सिस्टम में जो हैक करेगा वो अच्छा हो या ना हो। और अब आज की तारीख में जब हर प्रकार की घटनाएं घटित हो रही हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं साइबर सिक्योरिटी को आपको अपने जीवन का हिस्सा बनाना पड़ेगा। द माइंड सेट दैट साइबर सिक्योरिटी इज अ गवर्नमेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज अ रॉन्ग माइंड सेट। आई थिंक वी हैव टू क्विकली रियलाइज दैट वी आर ऑल डिफरेंट पार्ट्स ऑफ अ बिग चेन, एंड द चेन इज गोइंग टू बी एज स्ट्रांग एज द वीकेस्ट लिंक। इंसिडेंटली, चाहे आप कुछ भी कर लें, एक चीज याद रख लें, आपको कोई कानून पता हो या ना पता हो, एक कानून के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए, और वो कानून है भारत का साइबर लॉ, भारत का इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट। आप पूछेंगे क्यों, उसका कारण है, आप मैंने जब आपसे सवाल पूछा था ना कि आप लोगों में से कितने लोग हैं जिनके पास स्मार्टफोन है, सभी लोगों के पास स्मार्टफोन है। द मोमेंट आज अगर आप स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप का इस्तेमाल करते हैं, किसी भी कंप्यूटर या डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं, इंटरनेट को एक्सेस करते हैं, तो कानून आप पर लागू हो जाता है, और उस कानून ने विभिन्न प्रकार के साइबर क्राइम गतिविधियों को बना रखा है, घोषित कर रखा है। हमें पता नहीं लगता कि हम कब साइबर क्राइम कर रहे हैं, कब नॉर्मल क्राइम कर रहे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर वही कहानी है ना कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज इन द आईज ऑफ लॉ। इस कानून ने हमें बिना जाने पहचाने एक अध्याय डाल दिया है, विभिन्न प्रकार की गतिविधियों को साइबर क्राइम घोषित कर दिया है, और कहा है बॉस बैंड है। बैंड क्या है, अगर पकड़े गए 3 साल से लगातार, साल इंप्रिजनमेंट से लेकर लाइफ इंप्रिजनमेंट तक, ये पहला बैंड है। फाइन है 1,00,000 रुपए से 10,00,000 रुपए तक, ये दूसरा बैंड है। तीसरा बैंड, अगर आप पकड़े गए तो आपके बरखिलाफ 5,00,00,000 रुपए तक का हर्जाना भी आपके बरखिलाफ ठोका जा सकता है, कॉम्पनसेशन डैमेजेस। तो ये बहुत सख्त किस्म का कानून बन गया है। हाँ, हम सुनते हैं कि बहुत इफेक्टिव नहीं है, बहुत ज़्यादा अपडेटेड नहीं है, बात सही है। भाई देखिए ना, जब हमने 2000 में कानून बनाया था, किसी को मालूम नहीं था वह साइबर सिक्योरिटी नाम की चीज़ है। उस जमाने में मंत्री साहब कहते थे, साहब जल्दी करो, भारतवर्ष को एक यू नो वन हैज टू बी अर्ली नेशंस, ताकि हम ये साइबर क्राइम हम पारित कर सकें। हमने पारित कर दिया। उस जमाने में बड़ा छोटा सा लॉ था, क्या था कि भाई ई कॉमर्स को बढ़ावा देना है, चलो एक लीगल फ्रेमवर्क दें। 2008 में जब मुंबई आक्रमण हुआ, तब हम सडनली अपनी नींद से जग गए। हमने कहा वाओ, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है सरकार को, भारत को टारगेट करने के लिए, चलो उठो। और विद इन 30 दिनों में हमने इस कानून में इतना मैसिव अमेंडमेंट्स डाल दिए, और ये अमेंडमेंट्स विदाउट डिस्कशन पार्लियामेंट में पास हो गए। लेकिन प्रॉब्लम है, उस अमेंडमेंट्स ने एक छोटे से कानून को एक बहुत विकराल रूप दे दिया। आज ये भारतवर्ष का सबसे बड़ा मदर लेजिस्लेशन है। अगर आप मेरी बात मानते हैं तो मैं आपको कहूंगा कि भारतवर्ष में आज अगर 3 टॉप मोस्ट कानून को मैं गिनूं, तो उन टॉप मोस्ट तीन कानूनों की गिनती में आईटी एक्ट आता है। क्यों? हर कुछ डिजिटल इस कानून के अंदर आ गया है। यहां तक कि आप कुछ भी करें, आपको पता है या नहीं पता, वो जो गांव वाला आदमी है लेकिन जो अपना स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रहा है, एजुकेटेड नहीं है, वो भी इस कानून के अंदर आ गया है। और बच्चे तो बिल्कुल लगातार आ रहे हैं। अभी हमने कुछ ही हफ्ते पहले केस किया है जहां पे 5.5 साल के बच्चे को हमने पकड़ा है, 5.5 साल के बच्चे को, एक क्रेम डेला क्रेम एसी स्कूल है दिल्ली एनसीआर में, फ्री वाईफाई देते हैं और कहते हैं बच्चों को अपना आईपैड लेकर आइए। उस बच्चे ने 5.5 साल की उम्र में एक उस स्कूल के वाईफाई को हैक किया है, और उसके बाद उसके प्रिंसिपल को थ्रेटनिंग डेफामेटरी मैसेज भेजा है, पकड़ा गया है, पेरेंट्स नहीं मान रहे, अभी तो फिलहाल बच्चे को बाहर निकाला गया है। बट सवाल अब ये आ गया है कि बहुत नई जनरेशन है, मेरे दोस्त की नीस पैदा हुई थी लास्ट जनवरी, तो जब वो 4 महीने की थी तो उसके पेरेंट्स ने कहा चलो हम उसको कोई गिफ्ट देते हैं। 4 महीने, बच्चे ने पहला शब्द नहीं बोला लाइफ में, क्या गिफ्ट दिया? आईपैड मिनी।
Wonderful. छह महीने के बच्चा था, बोल नहीं पाया पहला शब्द, लेकिन अपने आईपैड को अपने पेरेंट्स से कहीं ज्यादा अच्छे तरीके से ऑपरेट करता था। सातवें महीने उस बच्चे को 20 साल पुरानी एक तस्वीर दिखाई गई, और उस बच्चे को जिसने आज तक पहला शब्द नहीं बोला, उसने सबसे पहले उस पेपर तस्वीर पर यह करना शुरू किया ये देखने के लिए कि शायद ये भी एक्सपैंड होने वाली है। तो आजकल ये नया डीएनए आ रहा है, जनरेशन बहुत शातिर है, इंटेलिजेंट है, लेकिन कानून उतना ही ज्यादा इंटेलिजेंट है। तो मैं यही कहूंगा कि आप थोड़ा सा अपने आप को केयरफुल रखिए, कानून बहुत ज्यादा मैं तो कह रहा हूँ विकराल रूप मानता है, और बहुत ज्यादा खतरनाक तरीकों से इसे डिफाइन किया गया है। सो बी ऑन द राइट साइड ऑफ द लॉ, प्लीज इंश्योर दैट योर कंप्लायंसेस अंडर द लॉ आर फाइन, एंड मोर सिग्निफिकेंटली प्लीज पुट एन एम्फेसिस ऑन साइबर सिक्योरिटी एज वी गो फॉरवर्ड। आई एम वेरी क्लियर ऑन टू थिंग्स। नंबर वन, वी विल हैव टू मेक साइबर सिक्योरिटी एज अ वे ऑफ लाइफ, जीवन जीने की शैली बनानी पड़ेगी। ये सोचना कि बॉस कोई और करेगा मेरे लिए, गलत थॉट प्रोसेस। दूसरा, मुझे लगता है अब साइबर लॉ एजुकेशन को हमें पहली कक्षा ऑनवर्ड शुरू कर देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब बच्चों को आप इतनी डिवाइसेस दे रहे हैं तो ऑलरेडी उनको डीप पानी में तो धकेल ही रहे हैं, तो एटलीस्ट उनको हम एम्पावर तो कर दें कि साहब अब देख तो लो किस तरीके से आपने अपने को प्रोटेक्ट करना है। ऑल सेट एंड डन, मैसिव थिंग्स वेटिंग फॉर अस, बट प्लेजर टॉकिंग विद यू। थैंक यू।